ये एक ऐसी जेलीफिश है जो कि अमर है। जी हाँ, इसका नाम है टेरिटॉप्सिस दोहरनी। ये एक प्रजाति का जेलीफिश है जो कि कभी नहीं मरते हैं। लेकिन कैसे? दरअसल ये ऐसा ट्रांसडिफरेंशिएशन प्रक्रिया से करते हैं। यह एक ऐसी प्रक्रिया है जिससे एक प्राणी खुद को अपनी युवा अवस्था यानी अपने पोलिप अवस्था में बदल सकते हैं। अपने जीवन काल में यह इस साइकिल को रिपीट करते रहते हैं, जिससे यह कहलाती है द इमोर्टल जेलीफिश।